आज इस लड़की का सबने बहुत मजाक उड़ाया। हवाइयों की आज उसकी छोटी बहन की सालगिरह की पार्टी में बहुत सी लड़कियां आई हुई थी। जब ये लड़की पार्टी में गई तो उसका रंग देखकर कई लड़कियों ने उसका मजाक उड़ाना शुरू कर दिया, हंसते हुए बोले, उसकी छोटी बहन को देखो कितनी खूबसूरत है, और ये तो बिल्कुल काली कलोटी है, इसका रंग देखो जैसे काले रंग का डब्बा हो। ऐसी लड़की को तो पार्टी में क्या बाहर गेट पर भी खड़ा नहीं करना चाहिए। अगर ऐसी लड़की पार्टी में होगी तो पूरे खानदान की बेइज्जती हो जाएगी। ये सब सुनकर लड़की को बहुत गुस्सा आया, लेकिन उसने सब्र से काम लिया। वो अपने कमरे में गई, अलमारी खोली, मेकअप बॉक्स निकाला और आईने के सामने बैठकर खुद पर मेकअप करने। लेकिन उसके दिल में एक सवाल बार बार गूंज रहा, क्या मेकअप के बाद भी लोग मुझे इज्जत देंगे या फिर से वही मजाक उड़ाएंगे। मगर ये लड़की अंदर से बहुत मजबूत। उसने 2 घंटे मुसलसल एक ऐसा मेकअप किया जिसे देखकर पार्टी में आई हुई सारी लड़कियां हैरान हो गई। अब उसका मेकअप तैयार होने वाला है, लेकिन उसे देखने से पहले बैठा उसे देख के इग्नोर नहीं करना। इस बार ऊपरी से कम नहीं लग रहा, और फिर इसी पार्टी में उसे इज्जत भी